नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे नोवामॉक्स 500 mg कैप्सूल के बारे में, जो कि एक एंटीबायोटिक है। बैक्टीरिया इन्फेक्शन को खत्म करने के लिए यूज की जाती है और भी कई प्रॉब्लम में यूज की जाती है, जिसके बारे में हम आगे बात करते हैं। और हम बात करेंगे कि किस किस प्रॉब्लम में यूज कर सकते हैं, क्या इसका प्राइस है, कैसे यूज करना है और क्या इसका साइड इफेक्ट है। इन सभी के बारे में बात करेंगे हम। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। नोवामॉक्स 500 mg कैप्सूल जो कि सिफला कंपनी की है और इसकी प्राइस की बात करें तो 120 रुपया है, जो कि इसमें 15 कैप्सूल अवेलेबल है। दोस्तों ये कैप्सूल आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगी। तो अब हम बात करते हैं इसके फायदे के बारे में कि ये किन किन प्रॉब्लम में यूज कर सकते हैं। नंबर 1, जो कि बैक्टीरिया इन्फेक्शन को खत्म करने की में दी जाती है। नंबर 2, एस्पाइडिक इन्फेक्शन हो। नंबर 3, एयर में इन्फेक्शन हो, जैसे कान में दाने हो और अंदर में कोई समस्या हो, उसमें दी जाती है। नंबर 4, आइज में इन्फेक्शन हो। नंबर 5, टॉन्सिल्स में इन्फेक्शन हो, गले में प्रॉब्लम हो, दर्द हो, उसमें दी जाती है एंटीबायोटिक के रूप में। नंबर 6, यूरिन में इन्फेक्शन हो, पेशाब के रास्ते में कोई दिक्कत हो तथा स्किन में इन्फेक्शन हो या फिर किसी भी तरह की इन्फेक्शन हो, उसमें एंटीबायोटिक के रूप में यूज की जाती है। और हाँ दोस्तों, कोल्ड हो, फीवर हो या फिर खांसी हो, उसके लिए बहुत ही बेहतरीन कैप्सूल माना जाता है। तो दोस्तों हम जानते हैं इसके डोज के बारे में, यूज कैसे करें। तो दोस्तों एडल्ट को दिन में 1 से 2 कैप्सूल खाना है, खाना खाने के बाद। चलिए अब हम जानते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में। तो दोस्तों इसका कोई बड़ा साइड इफेक्ट नहीं है। अगर ऐसा होता है तो जैसे लूज मोशन, स्किन इन्फेक्शन, वॉमिटिंग होती है, तो इस कैप्सूल को यूज करना बंद कर दें। लेकिन दोस्तों एक बात को हमेशा ध्यान में रखना है कि बगैर डॉक्टर के सलाह के यूज नहीं करना। तो दोस्तों इसी प्रकार की मेडिसिन की जानकारी के लिए हमारे चैनल पर बने रहे, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट में जरूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। धन्यवाद दोस्तों, तो मिलते हैं अगले वीडियो में।